तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। तो आप लोग देख रहे हैं मेरे पास बजाज कंपनी का प्लैटिना अल्ट मॉडल बाइक है। चाहे आपके पास प्लैटिना अल्ट मॉडल या फिर हीरो होंडा स्प्लेंडर अल्ट मॉडल है, उस बाइक में बैटरी खराब हो जाता है तो क्या होता है, बाइक का जो हॉर्न है वो साउंड नहीं देने लगता है। अगर हम लोग बाइक को स्टार्ट करते तो भी थोड़ा घिघिया करके हॉर्न बजता है, हॉर्न से प्रॉपर स्मूथनेस साउंड बाहर नहीं निकलते रहता है। उसके लिए या तो आप बाइक में नया बैटरी डालिए या नहीं तो बिना बैटरी वाला हॉर्न लगाए, जिसको हम AC/DC हॉर्न बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको हम नहीं आपको हॉर्न चेंज करने के लिए बोलेंगे, नहीं आपको बाइक में बैटरी नया डालने के लिए बोलेंगे। पुराना ही बैटरी रहने दीजिए, बैटरी खराब है कोई दिक्कत नहीं, पर आपको पास हॉर्न प्रॉपर सही होना चाहिए, हॉर्न खराब नहीं होना चाहिए। अगर बिना बैटरी वाला हॉर्न है तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर बैटरी वाला हॉर्न है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मली यहाँ पे सबसे पहले हम बाइक को आपको स्टार्ट करके आपको उसका साउंड सुना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए अभी बाइक का इग्निशन ऑन है, न्यूट्रल वाले लाइट कुछ भी वर्क नहीं कर रहा। जैसे यहाँ पे हम बाइक को स्टार्ट किए, थ्रोटल देते हैं तो थोड़ा न्यूट्रल वाला लाइट का रोशनी है वो थोड़ा बढ़ता है। देखिए यहाँ पे एक्सीलरेटर कम कर दिए, बाइक का देखिए न्यूट्रल वाला लाइट तक नहीं वर्क कर रहा है। इसके लिए सॉल्यूशन क्या है आपको टोटल स्टेप बतलाएंगे, तो आप लोग वीडियो में सिर्फ और सिर्फ एंड तक बने, वीडियो को कहीं से भी आप लोग स्किप नहीं कीजिएगा। इससे पहले अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजूली पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करता है कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड देखिए, जो भी हम वीडियो बनाते हैं खुद का एक्सपेरिमेंट वीडियो बनाते हैं। यहाँ देखिए हॉर्न का स्विच दबा, हॉर्न कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा हम टोटल देते हैं। देखिए अब टोटल देकर हॉर्न का स्विच दबा रहे हैं, थोड़ा थोड़ा वर्क कर रहा है हॉर्न। देखिए थोड़ा हॉर्न वर्क कर रहा है, लेकिन इसी की जगह थ्रोटल को हम छोड़ दिए हैं। अब देखिए हॉर्न कुछ भी नहीं वर्क कर रहा है। इस बाइक का बैटरी खराब है, तो अभी इस बाइक में बैटरी बिल्कुल न्यू नहीं डालना है, नहीं हॉर्न चेंज करना है। इसके लिए आपको एक कंडेंसर को सेटिंग कर देना है। देखिए ओल्ड मॉडल बाइक में आपको बैटरी से सिर्फ बैटरी का लगा रहता है, सिर्फ और सिर्फ न्यूट्रल वाले लाइट के लिए। जो बाइक न्यूट्रल रहेगा तो लाइट वर्क करेगा, दूसरा हो गया हॉर्न के लिए बैटरी का लगा। बाकी इस बैटरी का कोई भी कनेक्शन नहीं है। ओल्ड मॉडल प्लैटिना है या फिर हीरो होंडा स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल है, 2.5 एम्पियर का बैटरी है। अभी जो भी बाइक आ रहा है उसमें 4 एम्पियर, 5 एम्पियर, 7 एम्पियर, 9 एम्पियर का बैटरी लगा रहता है। लेकिन यहाँ पे बात करेंगे बैटरी चेंज करने के लिए आपको हम कुछ भी नहीं बतलाएंगे। आपको सिंपल सा क्या करना है, ये आपको एक कंडेंसर लेना है। तो फ्रेंड्स ये बजाज के बाइक का ही कंडेंसर है, आप चाहे तो बजाज बाइक में फिट कर सकते हैं, हीरो होंडा स्प्लेंडर बाइक में फिट कर सकते हैं, या फिर पैशन प्रो बाइक में फिट कर सकते हैं। जो सेल्फ स्टार्ट बाइक है उस बाइक में भी इस ट्रिक का आप यूज कर सकते हैं। लेकिन उस बाइक में इसको कैसे यूज करना है इस वीडियो के एंड में आपको बतला दूंगा, नहीं तो आप गलत तरीका से पैशन प्रो बाइक में सेटिंग कीजिएगा तो बाइक का वायरिंग शॉर्ट सर्किट हो सकता है। इसलिए आपको वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स अभी बात कर लेते हैं अल्ट मॉडल प्लैटिना में इसको कैसे सेटिंग करना है। इसका प्राइस क्या है, तो प्राइस इसका 35 से 40 रुपया होगा। ये बजाज के पैकिंग में आता है। इसको यहाँ से हम क्या करेंगे, जैसे ही कहीं से बॉडी से इसको टच करेंगे तो यहाँ से पॉजिटिव करंट निकलता है और बॉडी निगेटिव को ये पॉजिटिव करंट में कन्वर्ट करता है। जैसे यहाँ पे ग्राउंड से इसको टाइट कर देंगे तो यहाँ पे पॉजिटिव करंट आने लगेगा। अभी इसमें करंट कुछ भी नहीं आ रहा, लेकिन इसको हम टाइट कहाँ पे करेंगे, तो इसको फिलहाल मैं बजाज के बाइक में यहाँ पे ऊपर दबा करके इसको टाइट कर दूँगा, ताकि थ्रोटल देने में भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे इसको टाइट कर दूँगा और इसका जो एक वायर है इसको हम बैटरी के पॉजिटिव वाले टर्मिनल में ज्वाइंट कर देंगे। बैटरी का निगेटिव में बिल्कुल ज्वाइंट नहीं कर, पॉजिटिव में इसको ज्वाइंट करना। चलिए इसको हम फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। अगर आपके पास हीरो होंडा बाइक है उस बाइक में कहीं भी अभी इसको टाइट कीजिए, लेकिन आपको ग्राउंड देना है। तो फ्रेंड्स देखियो हमने इस कंडेंसर को यहाँ पे कुछ इस तरह सेटिंग कर लिया। वायर छोटा पड़ रहा है इसलिए हमने एक दूसरा वायर इसमें ज्वाइंट करके थोड़ा लंबा कर लिए। अब यहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव तार है, प्लस वाले टर्मिनल है, और यहाँ देखा अभी न्यूट्रल वाला लाइट बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, बाइक स्टार्ट है। लेकिन इस वायर को जैसे हम यहाँ पे टच करेंगे, देखिए बाइक स्टार्ट होने के बाद यहाँ देखिए अब जो है न्यूट्रल वाला लाइट थोड़ा थोड़ा करके वर्क करने लगा। देखिए अब ये वायर ज्वाइंट है, इस वायर को सेट कर दिया। अब देखिए लाइट वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि थोड़ा करंट आपको सप्लाई देने लगता है। देखिए थोड़ा थोड़ा करके करंट सप्लाई देता है। अब क्या करना है, इस वायर को यहाँ पे प्रॉपर अच्छा से ज्वाइंट करके टेपिंग कर देना है। बैटरी को पॉजिटिव वाले ही वायर में ज्वाइंट करना है, ना कि निगेटिव में। अब देखिए यहाँ पे न्यूट्रल वाला लाइट प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे जैसे थोड़ा थ्रोटल देकर के हॉर्न को दबाते हैं कितना तेज आवाज़ निकल रहा है। यहीं पे बैटरी का देखिए बिल्कुल भी टर्मिनल सेट कर, आप लोग सोच रहे बैटरी से कनेक्शन, ऐसा नहीं है। देखिए सिर्फ और सिर्फ कंडेंसर से कनेक्शन है। न्यूट्रल वाले लाइट वर्क कर, थोड़ा थ्रोटल दीजिए, बाइक का दीजिए थोड़ा। देखिए प्रॉपर हॉर्न से साउंड आ रहा है। आप लोग सोच रहे हैं बाइक बंद में भी हॉर्न वर्क करेगा, तो ऐसा नहीं है। बाइक जब स्टार्ट होगा तो उस टाइम आपको
हॉर्न से प्रॉपर आपको साउंड सुनाई देगा। जब आप जिस टाइम बाइक चलेगा तो उस टाइम हॉर्न से आपको प्रॉपर साउंड स्मूथनेस सुनाई देगा। क्या उस बाइक में आप बैटरी को नहीं चेंज करके सिर्फ 35 से 40 रुपया खर्च करके आप हॉर्न का साउंड को प्रॉपर सही कर सकते हैं। इसी तरह से और भी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।